आपने अगर पार्टी में डांस करते हुए छींक भी मारी तो भी वो सोशल मीडिया पे आएगा, आपने हंस दिया तो भी वो मीडिया पे आएगा। सो यू जस्ट हैव टू बी वेरी केयरफुल। बट डांस करने के लिए पार्टी पे जाना जरूरी थोड़ी ना, डांस तो बंदा घर में अकेले भी कर सकता है। सो आई जस्ट लाइक टू मूव टू म्यूजिक, सिंपल। गिव मी सम म्यूजिक प्लीज। नहीं नहीं नहीं, कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगी। बट एनीवे, मैं क्या बोल रहा था, तो यही कि जो आप कह रहे हो कि अभी अगर आप पार्टी करने गए, डांसिंग करी, पीपल टेक वीडियोस, ये वो, इस सिचुएशन की वजह से डज इट फील लाइक चोकिंग इन सम It वेज? does